तो आज अपने पास 12 वोल्ट से चलने वाला पारस कंपनी का एक आइडियो बोर्ड है, जो कि पारस कंपनी का ये बाजा है। इसमें साउंड का प्रॉब्लम है, तो आज इसमें देखेंगे कि क्या क्या प्रॉब्लम होता है। तो आवाज़ नहीं आता है, तो इसमें एक भी स्पीकर नहीं चल रहा है। तो इसमें डबल 4044 आईसी वाला ये बोर्ड है, जिसमें डबल 4044 आईसी का बोर्ड लगा हुआ है। तो आज जानेंगे, सभी पिनों के बारे में भी जानेंगे और आसान प्रोसेस से इसको निकालना और लगाना भी देख लेंगे, कैसे आसान तरीके से आप लगा सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो वीडियो में बने रहें लास्ट तक। तो अगर इसमें डायरेक्ट 12 वोल्ट देना चाहते हैं तो डायरेक्ट एक कैपेसिटर होता है, जिसमें 25 वोल्ट का कैपेसिटर लगा रहता है। तो आप वहाँ पे भी डायरेक्ट 12 वोल्ट दे सकते हैं, प्लस माइनस। देख सकते हैं ये स्पीकर के दो वायर हैं, दोनों आईसी में से एक एक निकला हुआ है स्पीकर के लिए। तो इसको सही करना बहुत आसान होता है। अगर आप चाहें तो मार्केट से आईसी लाके और घर पे भी सही कर सकते हैं और अपना पैसा बचा सकते हैं। तो पूरी हर एक आईसी के पिन के भी बारे में जानेंगे। तो एक आईसी में 14 पिन होता है, 4440 आईसी में। तो 14 पिनों में क्या किस नंबर के पिन पे क्या काम होता है वो भी बताएंगे। तो देख सकते हैं इसमें ये हीट सिंक लगा रखा है, इससे हीट नहीं होगा, जल्दी आईसी ख़राब नहीं होगा, इसके लिए ये लगा रखा है। तो इसको निकालने के लिए तो सब कोई अपने अपने तरीके से आईसी निकालते हैं। तो इसको हम क्या करेंगे कि इसको तोड़ देंगे पहले, बिना सोल्डिंग और वहाँ पे सोल्डिंग किए हुए इसको आसानी से तोड़ लेंगे और उसके बाद से डिसोल्डिंग से उसको निकाल देंगे पिन, उसमें से बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। तो आईसी पिन अगर दूसरे नंबर पिन की बात करें तो वह ऑडियो इनपुट का होता है। आईसी के अगर दूसरे नंबर पिन की बात करें तो ऑडियो इनपुट का होता है। और 14वें नंबर पिन की बात करें तो वो 12 वोल्ट माइनस का होता है। वहाँ पे नेगेटिव 12 वोल्ट दे सकते हैं, वो माइनस का होता है। और पॉजिटिव की बात करें तो 11 नंबर का जो होता है वो प्लस 12 वोल्ट होता है। तो वहाँ पे आप 12 वोल्ट प्लस का दे सकते हैं। और स्पीकर की बात करें तो 10 नंबर और 12 नंबर का जो पिन होता है ये स्पीकर का आउटपुट का होता है। तो ये इसके पिन के बारे में आप देख सकते हैं। अगर आपका स्पीकर का वायर छोड़ा है या जो भी है, तो अगर आपको स्पीकर का वायर के पता करना है किस पिन पे आउटपुट होता है, तो आप 10 नंबर और 12 नंबर पे सोल्डिंग कर सकते हैं वायर, वहाँ से स्पीकर आउटपुट के लिए होता है। और जैसे कि बताएं दूसरे नंबर पे ऑडियो इनपुट का होता है। तो बहुत ही आसान होता है, इसको एक बार अच्छे से देखेंगे तो आप घर पे भी आईसी चेंज कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से देख सकते हैं कितना अच्छे से डिसोल्डिंग हुआ है, एक भी पिन नहीं टूटा है। तो बिल्कुल अगर सावधानी से करेंगे तो एक भी पिन ब्रेक नहीं होगा और बिल्कुल सही कंडीशन में लगा हुआ है। और आईसी की बात करें तो इसमें लगा हुआ है LA4440, इसमें आईसी लगा हुआ है। और साउंड क्लियरिटी की बात करें तो काफ़ी अच्छा क्लियर चलता है साउंड। 4440 आईसी ज़्यादा बेस्ट तो नहीं है, लेकिन फिर भी मीडियम में होता है और सस्ते में आईसी होता है। ज़्यादा चलने वाली बोर्ड होता है डबल 4044 का। चाहें तो डायरेक्ट इसमें ब्लूटूथ से भी इसको इनपुट दे सकते हैं या फिर ऑक्स पिन से भी डायरेक्ट इनपुट दे सकते हैं। तो अगर दूसरे नंबर पिन पे आप ऑडियो इनपुट दे रहे हैं और ग्राउंड तो जानते हैं, जैसे कि 14 नंबर पिन पे माइनस या ग्राउंड होता है, वहाँ से ले सकते हैं तो बिल्कुल सही चलेगा और वहाँ से ऑडियो इनपुट भी अच्छा लेगा। तो इसको सोल्डिंग तो करना अगर जानते हैं तो अच्छे से सोल्डिंग कर सकते हैं और पिन एक भी टूटा ना हो। तो देख सकते हैं। और ऑडियो क्लियर होने की वजह से इसमें ज़्यादा कंपोनेंट्स लगा रखा है या फिर कैपेसिटर लगा रहता है। तो अगर ऑडियो इनपुट दे रहे हैं तो उसमें 100 के का एक रेजिस्टेंस लगा देंगे, इससे और भी क्लियर हो जाएगा। और आप घर पे भी चाहें तो बना सकते हैं। और डायरेक्ट अगर चाहते हैं 4044 को
बिना डिस्प्ले का भी चलाना तो चला सकते हैं। डायरेक्ट उस पर 12 वोल्ट प्लस माइनस दे दीजिए, जो कि 14वें नंबर पिन पे माइनस और 11 नंबर पिन पे प्लस, और डायरेक्ट वहाँ पे इनपुट दे सकते हैं दूसरे नंबर से, और फिर ग्राउंड से लेके। और इस स्पीकर की बात करें तो 10वें नंबर से और 12वें नंबर से स्पीकर का वायर उस पर डायरेक्ट अटैच करके और बिना कोई कंपोनेंट्स के भी आप चला सकते हैं। तो देख सकते हैं जैसे कि ये साउंड बिल्कुल ओके हो गया है और स्पीकर चल भी रहा है। तो फाइनली अपना ऑडियो बोर्ड ओके हो गया है। और इस बाजा की अगर रेट की बात करें तो 300 से 350 रुपये का होता है, क्योंकि ये ऐसी सस्ता होता है इसलिए ज़्यादा बिकने वाला ये बोर्ड होता है। चाहते हैं तो देख सकते हैं लगभग 40 से 45 सभी MM के वायरों में, और ये बेस्ट वायर होता है। अगर मेरे वहाँ तो जय हिंद साथियों, मिलते हैं अगले वीडियो में।